नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे भटकटैया के बारे में। भटकटैया, कटैया, वैगुना, ये भटकटैया का ही नाम है। यह कटेरी चौक का ही एक प्रकार है। यह जमीन से 60 से 90 सेंटीमीटर ऊंचा होता है। इसमें छोटे बैंगन जैसा फल लगता है और बैंगन जैसे ही कटीले पत्ते होते हैं। इसमें पीले चित्तीदार फल लगते हैं। ये कटेरी के पेड़ के समान ही होते हैं। इसके जो गुण हैं दोस्तों, भटकटैया तीखी, पाचन शक्ति वर्धक और सूजन नाशक है तथा उदर रोगों यानी पेट के रोगों को भी दूर करता है। तो ये जानते हैं विभिन्न रोगों में इसके उपचार के बारे में। पथरी। भटकटैया के 14 से 28 मिलीग्राम पंचांग का रस सुबह शाम शहद के साथ सेवन करने से पथरी और मूत्रकच्छ यानी पेशाब में जलन ये मिट जाते हैं। बच्चों की खांसी। भटकटैया के 20 मिलीग्राम से 50 मिलीग्राम फूल शहद के साथ दिन में 2 बार देने से बच्चों की खांसी 2 दिन में ही ठीक हो जाती है। वायु प्रणाली शोध यानी ब्रोंकाइटिस। भटकटैया की जड़ का काढ़ा 20 से 40 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह शाम रोगी को देने से वायु प्रणाली शोध यानी ब्रोंकाइटिस में बहुत लाभ मिलता है। फेफड़ों के रोग। भटकटैया का काढ़ा 20 से 40 मिलीलीटर की मात्रा अथवा इसके पत्तों का रस 3 से 12 मिलीलीटर तक की मात्रा में सुबह शाम सेवन करने से फेफड़े संबंधी अनेक रोगों में लाभ मिलता है। श्वास या दमा का रोग। भटकटैया के जड़ का काढ़ा 20 से 40 मिलीलीटर तक की मात्रा में या इसके पत्तों का रस 2 से 5 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह शाम श्वास के रोगी को देने से श्वास रोग ठीक हो जाता है। भटकटैया के पंचांग को छाया में सुखाकर उसको पीस कर छान लेते हैं। इस चूर्ण को 4 से 6 ग्राम की मात्रा में लेकर इसमें 120 ग्राम रस सिंदूर मिलाएं तथा 6 ग्राम शहद मिलाकर इसको चाटें। इस प्रकार दोनों समय सेवन करते रहने से दमा और दमे की खांसी में बहुत लाभ मिलता है। काली खांसी। जिनको काली खांसी हो जाती है, भटकटैया के रेशों को छाया में सुखाकर इसमें 18 से 24 मिलीग्राम में मात्रा में शहद मिलाकर दिन में 5 से 7 बार चाटने से काली खांसी ठीक हो जाती है। अगर किसी को नॉर्मल खांसी लग जाती है तो भटकटैया यानी रेंगनी काट की जड़ के साथ गुड़चू का काढ़ा खांसी में लाभकारी सिद्ध होता है। इसकी 2 मात्राएं रोज रोगी को देने से कफ ढीला होकर निकलने लगता है। यदि काढ़े में काला नमक और शहद का योग दे दिया जाए तो कार्य क्षमता और अधिक बढ़ जाती है। भटकटैया के 14 से 28 मिलीलीटर काढ़े को 3 बार काली मिर्च के चूर्ण के साथ सेवन करने से खांसी में लाभ मिलता है। लगभग 10 ग्राम कटेली के जीरा को पीसकर 60 मिलीग्राम शहद में मिलाकर उसको चाटने से भी खांसी में लाभ प्राप्त होता है। यदि बलगम कुछ पुराना पड़ गया हो तो 2 से 5 मिलीलीटर भटकटैया के पत्तों के काढ़े में छोटी पीपल और शहद मिलाकर सुबह शाम रोगी को पिलाने से खांसी में आराम आ जाएगा। यदि रोगी को खांसते खांसते उल्टी हो जाए या दमा की खांसी हो तो भटकटैया यानी रेंगनी काट मूल जड़ के काढ़े में सेंधा नमक और हींग मिलाकर सुबह शाम दोनों समय 20 से 40 मिलीलीटर की मात्रा में सेवन करने से इसका लाभ मिलेगा और उल्टी आनी बंद हो जाएगी। अगर जीभ की जलन और सूजन। जीभ की सूजन व जलन में भटकटैया के जड़ का काढ़ा 20 से 40 मिलीलीटर बनाकर रोजाना सुबह शाम पीने से लाभ होता है। गर्भ धारण करना। सफेद कटेली की जड़ रविवार को पुष्प नक्षत्र में लेकर छाया में सुखाकर जड़ का बक्कल यानी छिलका उतार कर पीस लें। इसे 10 ग्राम की मात्रा में गाय के 250 मिलीलीटर कच्चे दूध में सुबह माहवारी शुरू होने के दिन से 3 दिनों तक लगातार प्रयोग करने से गर्भधारण आसानी से हो जाता है। मुंह के छाले। मुंह के छाले व पीड़ा होने पर कंटकारी यानी भटकटैया के पंचांग का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से मुंह के सभी रोग ठीक हो जाते हैं। दर्द और सूजन होने पर 20 से 40 मिलीलीटर भटकटैया की जड़ का काढ़ा या पत्ते का रस 4 से 5 मिलीलीटर सुबह शाम सेवन करने से शरीर का दर्द कम होता है। भटकटैया दर्दनाशक गुण से युक्त औषधि है। पेट में पानी भरना यानी जलोदर। भटकटैया
कंटकारी रेंगनी काठ की मूल जड़ को बारीक पीसकर काढ़ा बनाकर उसको शहद में मिलाकर 20 से 40 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह और शाम सेवन करने से जलोदर यानी पेट में पानी के भरने में लाभ मिलता है। पित्ते की पथरी में भटकटैया के जड़ का चूर्ण बनाकर 2 ग्राम सुबह शाम मीठे दही के साथ सिर्फ 7 दिन तक पीने से लाभ होगा। गठिया रोग 25 से 50 मिलीलीटर भटकटैया यानी रेंगनी काठ के पत्तों के रस में काली मिर्च मिलाकर सुबह शाम पिलाने से गठिया के रोगी में उत्पन्न दर्द ठीक हो जाता है और लाभ प्राप्त करता है। हृदय रोग 10-10 ग्राम गिलोय और भटकैया के जड़ को 500 मिलीलीटर पानी में उबालकर काढ़ा बनाना है। 100 मिलीलीटर शेष रह जाने पर इस काढ़े को छानकर सुबह शाम पीने से दिल के दर्द की समस्याओं में लाभ होता है। अगर सिर दर्द कर रहा है तो सिर में दर्द होने पर भटकटैया के फलों का रस माथे पर लेप करने से ही सिर का दर्द खत्म हो जाता है। स्वर यंत्र में जलन होने पर 20 से 40 मिलीलीटर भटकटैया यानी रेंगनी काठ की जड़ का काढ़ा या 2.5 ग्राम से 5 मिलीलीटर इसके पत्तों का रस सुबह और शाम सेवन करने से स्वर यंत्र शोध यानी गले में सूजन में आराम मिलता है। 3 से 5 मिलीलीटर भटकटैया यानी रेंगनी काठ की जड़ का काढ़ा या पत्तों का रस सुबह और शाम सेवन करने से गले की सूजन और दर्द ठीक हो जाता है। तो दोस्तों ये है भटकटैया के फायदे, आयुर्वेदिक फायदे हैं दोस्तों। कभी इसका साइड इफेक्ट नहीं होता, सिर्फ फायदे ही करते हैं। और कहा भी गया है अपनी सेहत का ख्याल रखें, पहला सुख निरोगी काया, क्योंकि शरीर ठीक है तो सब ठीक है, अगर शरीर ठीक नहीं है तो कुछ भी ठीक नहीं है। तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलते हैं एक स्वास्थ्यवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।